है हार्दिक पांड्या, दुनिया के सबसे बेहतरीन क्रिकेट प्लेयर्स में से एक। वो सिर्फ अच्छी बॉलिंग ही नहीं कर सकते, क्या बल्कि बैटिंग में तो और भी बेटर है। वो मेरी इकलौती बॉल थी। तो प्लेइंग फील्ड लेवल करने के लिए मैंने अपनी इंजीनियरिंग वाली स्किल्स लगाई। सबसे पहले तो बॉल में चोरी छिपे आधा हिस्सा सैंड से भर दिया। यस! तुमने बॉल चेंज कर दी। पता नहीं किस बारे में बात कर रहे हो। तो अगली चाल ये, अगर आप विकेट्स के अंदर चुपके से कुछ रिमोट कंट्रोल सॉलिनॉइड्स फिट कर दें तो फिर आप इनविजिबल बॉल भी फेंक सकते हैं। बॉल कहाँ थी? वो इनविजिबल है। मैंने ड्रोन बॉल को लास्ट के लिए बचा के रखा क्योंकि उसने कहा था अगर मैंने उसे आउट कर दिया तो वो मुझे अपने सारे सब्सक्राइबर्स दे देगा। साइंस। हट यार। आपको फिर भी सब्सक्राइब